दोस्तों कैसे हैं, स्वागत करता हूँ आप सभी को मेरे न्यू ब्लॉग में। आज जो ब्लॉग हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ये एक सिंपल सा ब्लॉग है, खाने का ब्लॉग है। आज हम थोड़ा सा खाना खाएंगे, इंडियन खाना। बहुत दिन के बाद इंडियन हम खाते तो इंडियन ही खाना, बट इतना टाइम नहीं मिलता है अपना खाना खाने का। काफ़ी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करी, कोरियन, चाइनीज, थाई। आज हम इंडियन खाना खाएंगे, सिंपल सा खाना। क्या खाना है हम आपको दिखाएंगे। बहुत ही सिंपल सा खाना, मेरा खाना सिंपल सा होता है, थोड़ा और दिखाते हैं आपको कि मैं क्या खाने वाला हूँ और मेरा लंच क्या होता है। मेरा सबसे बड़ी क्या, मेरी लंच क्या है। मेरा सिंपल सा लंच होता है, ज़्यादा नहीं होता है, थोड़ा सा बहुत होता है, हल्का लंच होता है और ज़्यादा कोई लंच नहीं होता है। और आज हम लंच खाएंगे और आपको दिखाते हैं। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ मेरा लंच क्या है। ये है, दिखाता हूँ आपको थोड़ी देर, 1 मिनट रुकिए। ये है 1 चपाती, अभी मैंने आधा खा लिया। 2 चपाती या 3 चपाती, 3 चपाती मैं लेता हूँ लंच में। मेरा जो लंच है, हल्का सा मैं हरी सब्जी आलू के साथ मिक्स है, आलू है और थोड़ा सा दही है। दही दिखाता हूँ आपको, दिखाता हूँ। ये देखो, हल्की दही है और ये सारी सब्जी है, आलू मिक्स है और 3 चपाती है। और यहाँ पे लामियन है, कोरिया की बहुत फेमस लामियन है। मेरे साथी जो खाएगी, एक नान और करी है। ये है एक नान है और एक नान है, प्लेन नान है, करी है, कोरियन लामियन। ये हम साथ साथ खा रहे हैं, हमारा ये लंच होता है। ये होगा हमारा लंच। 좀 위로 하면 되는데 스탠드 없어? 잠시만요. स्टैंड 이렇게 되나? 이렇게 하면 되겠지. 이거 한 거잖아. 이렇게 하면 되지. 아 괜찮아. 아 스탠드 해줘. 뭐가? 앞에서 해줘. ये मेरा खाना जैसा मैंने दिखाया था, ये मेरा खाना पहले मैंने आपको दिखाया, ये मेरा खाना है। मैं लामियन टिक्का एक सॉस है और लामियन एक प्लेन है। हमारा खाना है, फूड चैलेंज है और सिंपल से खाना है, बहुत अच्छा है, टेस्टी है, बहुत अच्छा है। आप मुझे हम ये रोटी कम खा रहे हैं, आटा पसंद नहीं करते पूरी ज़्यादा, और इंडियन ये मैदा ज़्यादा पसंद करते हैं। और हम आगे 셰프 라즈 베스트 셰프. 응? 그린티. ग्रीन टी खाने के साथ ग्रीन टी। 아 혹시 요거트 요기. 셰프 브런치 타임 이렇게. 라면 소스 रेडीमेड है, गरम पानी डालो, 5 मिनट, सॉरी 4 मिनट मिक्स करो, रेडी हो गया लामियन। थोड़ी स्पाइसी है।
차이잖아. 나도 육구 먹어봤을 때? 빨라. 라지부 푸드 메이크가 메리 닐리 소스. 응? 스파이시. 스파이스. 스파이시 라면. 스파이시 크리미 라면. 우리 디저트 먹는 것도 찍을까? 응? 무슨 데지? 디저트 먹는 거. 이거 어떻게 하죠? 아, 네가 많이 했대. 아, 진짜. 얼마? 괜찮은데. 이거 나는 내가 8,000원 웃어. सब अच्छा डेजर्ट लेके आएंगे इंडियन खाना फिर डेजर्ट फिर आपको डेजर्ट दिखाना तब तक के लिए वेट करो हम अभी डेजर्ट लेके आ रहे हैं खाना हुआ पूरा हम डेजर्ट लेके आने हमारा डेजर्ट डेजर्ट आ गया डेजर्ट आ गया हमारा डेजर्ट देखो ये डेजर्ट आ गया ये डेजर्ट आ गया हमारा आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे यही और प्यार से वीडियो तब तक ध्यान और भाई के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि भाई आपके लिए रहता है मस्त वीडियो फिर मिलेंगे प्यार से वीडियो तब तक के लिए बाय बाय